मोर, पीकॉक, भारतीय वन्यजीवों में एक प्रसिद्ध और सुंदर पक्षी है। यह मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है और राष्ट्रीय पक्षी के रूप में भारत का प्रतीक भी है। मोर की शारीरिक संरचना बहुत आकर्षक होती है। इसके पंख रंग-बिरंगे और चमकदार होते हैं, जो इसके गौरवपूर्ण श्रृंगार को दर्शाते हैं। मर्द मोर के पंखों पर नीले, हरे और सुनहरे रंग के पंख होते हैं, जिनकी छटा विशेष रूप से मानसून के समय अधिक देखने को मिलती है। मोर आम तौर पर जंगलों, बागों और खेतों में पाया जाता है।